ਇਹ ਮੈਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ। ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਇਹ ਦੇਖਿਓ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਇਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਿਲकुल ही ख़त्म हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करदा तुसीं सारे ठीक ठाक होवोगे, वधिया होवोगे। तो लो जी, अज जी वीडियो मेरी है, अज की वीडियो टॉपिक वो है जी सिलाई मशीन की हत्थी। ठीक है, यदा मूँह अगर ज़्यादा आवाज़ दवे, ज़्यादा शोर करे तो इनू तुसीं घर दे विच घरेलू टोटके नाल सस्ते तरीके नाल सस्ते पैसों च, ठीक है जी, घर दे विच तुसीं इनू ठीक कर सकते हो घरेलू टोटका इस्तेमाल करदे हैं। तो इस तो पहली वीडियो मैं जी अपलोड की सी वो की सिलाई मशीन की हत्थी का जो हैंडल है, इनू तुसीं अगर यदी आवाज़ घट करना चाहते हो तुसीं घर किद्दां कर सकते हो, वो वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हाँ। ठीक है, वो भी घरेलू टोटका ही घर विच तुसीं करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो अज की जी वीडियो वो है जी सिलाई मशीन की हत्थी, ये मूँह का शोर, ये मूँह का आवाज़, खड़ाका, यदा पंजाबी खड़ाका कह लो जी। तो इनू असीं किस तरह जिहड़ा वा वो ख़त्म कर सकते हैं। तो वीडियो नू एंड तक लाजमी देखियो, चैनल में भी सबसक्राइब करो तो वीडियो में भी लाइक कर दियो, तो एक छोटा जिहा कमेंट जी वो लाजमी कर दियो जी। अच्छा जी, शुरू करते हैं जी अज असीं अपनी इस वीडियो नू। अच्छा जी, सब तो पहले तो मैं खोलांगा हत्थी। ठीक है, उहदे तुसीं रैश का इस्तेमाल कर सकते हो, या अगर कोई भी ऐसी चीज़ तुहाडे घर है तो वह इस्तेमाल करके तुसीं मशीन की हत्थी नू खोल सकते हो। अच्छा जी, जिस जगह तुहाडी हत्थी पहले लगी होनी है ना, उस जगह तुसीं दोबारा लगानी है, तो उस जगह ते ही तुसीं ये टेप जिहड़ी है ना वो लपेटोगे। इन्नी सिर्फ तुसीं उतार लैनी है। यह देखो जी, यह टेप जिहड़ी मैं ला ली है, तो हुण इस तरीके दे नाल इनू मैं इहदे उपर जो वो लपेटा पा लांगा। लो जी, टेप लपेटती, हुण तुहानूं हत्थी लगा के दोबारा चैक करावांगा कि इहदी आवाज़ हुण किन्नी क उहदे विच जिहड़ी ना वो घट होई है, किन्नी क आवाज़ इहदी घट होई है। लो जी, हत्थी नूं करदे हुण दोबारा फिर इहदे नाल टाइट। लो जी, हत्थी जिहड़ी ना वो मैं बिल्कुल टाइट करती है, तो हुण चैक करो इहदी आवाज़। ठीक है, हुण सिर्फ ए नीचे हैंडल की आवाज़ आ, हुण जिहड़ी आवाज़ आ वो नीचे इस हैंडल की है। ठीक है, उपरों जिहड़ी तुहानूं मैं पहले शुरू च दिखाई सी इहदी मूँह की आवाज़, वो पहले वाली आवाज़ सुनने वाली आवाज़ जिहड़ी वो देख सकते हैं। तो जी, चलाउण च भी जिहड़ी तुहाडी हत्थी की आवाज़ है ना वो हुण नहीं आएगी। चंगी लगे तो चैनल नूं सबसक्राइब कर दिओ, तो वीडियो नूं लाइक कर दिओ। इंशाअल्लाह मिलते हैं फिर अगली वीडियो, उदों तक दिओ जी इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।